गर्मियों के दौरान एयर कंडीशनर्स आपको बहुत जरूरी थर्मल कंफर्ट देते हैं। स्पेसिफिकली एयर कंडीशनर्स रूम टेम्परेचर को ऑप्टिमम लेवल पर बनाए रखने में मदद करते हैं। वे कमरे से हवा के एयरबोर्न पार्टिकल्स और ह्यूमिडिटी को हटाने में भी मदद करते हैं। आइए जानें कि ये डिवाइसेस कैसे काम करते हैं। हम डैनफॉस को इस वीडियो के प्रोडक्शन में उनके सपोर्ट के लिए धन्यवाद देना चाहते हैं। आप learning.danfoss.com पर अवेलेबल फ्री ई-लेसन्स में जाके कूलिंग सिस्टम के बारे में अपनी नॉलेज बढ़ा सकते हैं। आइए एक एयर कंडीशनर के फंक्शनिंग को समझने के लिए एक बहुत ही सिंपल अप्रोच के साथ शुरुआत करें। एक एयर कंडीशनर में दो जुड़े हुए कॉइल्स होते हैं, जिनके अंदर लगातार बहता हुआ रेफ्रिजरेंट फ्लूइड होता है। कमरे के अंदर के कॉइल को इवेपोरेटर कहा जाता है और कमरे के बाहर के कॉइल को कंडेंसर कहा जाता है। एक एयर कंडीशनर का फंडामेंटल प्रिंसिपल सिंपल है, बस इवेपोरेटर को ठंडा रखना, विशेष रूप से रूम टेम्परेचर से ज्यादा ठंडा, और कंडेंसर गर्म, विशेष रूप से सराउंडिंग से ज्यादा गर्म। इन कंडीशंस के साथ लगातार बहने वाला फ्लूइड ऑब्वियसली कमरे से गर्मी को अब्सॉर्ब करेगा और इसे सराउंडिंग्स के बाहर निकाल देगा। ये एक एयर कंडीशनर का फंडामेंटल रूल है। आइए देखें कि ये रूल कैसे इंप्लीमेंट किया जाता है। इस ऑब्जेक्टिव को पाने के लिए आपके एयर कंडीशनर के अंदर दो और कंपोनेंट्स की जरूरत होती है, एक कंप्रेसर और एक एक्सपेंशन वाल्व। जैसा कि आप शायद गेस कर सकते हैं, कंप्रेसर रेफ्रिजरेंट के प्रेशर को बढ़ाता है। यहां आप एक रेसिप्रोकेटिंग टाइप के कंप्रेसर का वर्किंग एग्जाम्पल देख सकते हैं। कंप्रेसर अपने गैसोस स्टेट में रेफ्रिजरेंट को संभालता है ताकि जैसे ही वो गैस को कंप्रेस करे, टेम्परेचर प्रेशर के साथ बढ़े। कंप्रेसर आउटलेट पर टेम्परेचर एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर से कहीं ज्यादा होगा। इसलिए अगर आप कंडेंसर हीट एक्सचेंजर के थ्रू इस हॉट गैस को पास करते हैं तो आप आसानी से हीट को इजेक्ट कर सकते हैं। कंडेंसर यूनिट में एक फैन इस काम को आसान बनाता है। इस हीट इजेक्शन फेज के दौरान गैस एक लिक्विड में कंडेंस्ड हो जाती है। कंडेंसर के एग्जिट पर एक एक्सपेंशन वाल्व लगाया जाता है। एक्सपेंशन वाल्व का पर्पस रेफ्रिजरेंट फ्लो को रेस्ट्रिक्ट करना है। इस प्रकार फ्लूइड के प्रेशर को कम करना है। यहां एक मेन ट्रिक आती है। आप इस बात से अवेयर होंगे कि लिक्विड को केवल इसके चारों ओर के प्रेशर को कम करके उबालना संभव है। यह फिनोमिनन एक्सपेंशन वाल्व के अंदर भी होता है। जैसे ही प्रेशर कम होता है, रेफ्रिजरेंट लिक्विड का एक हिस्सा इवेपोरेट हो जाता है। हालांकि इस इवेपोरेशन के घटित होने के लिए इसे कुछ एनर्जी की सप्लाई की जानी चाहिए। ये एनर्जी रेफ्रिजरेंट के अंदर से ही आती है, इसलिए इसका टेम्परेचर गिर जाता है। इस तरह से एक एयर कंडीशनर के अंदर कोल्ड रेफ्रिजरेंट प्रोड्यूस होता है। ये लो टेम्परेचर रेफ्रिजरेंट रूम टेम्परेचर से कम टेम्परेचर पर होना चाहिए, तो इवेपोरेटर कॉइल के ऊपर कमरे की हवा को पास करने से रूम टेम्परेचर कम हो जाएगा। इस हीट एब्जॉर्प्शन प्रोसेस के दौरान रेफ्रिजरेंट वेपर में कन्वर्ट हो जाता है। आपने एयर कंडीशनर्स के साथ टन नामक एक शब्द सुना होगा। टन दर्शाता है कि इवेपोरेटर कमरे से कितनी गर्मी को एब्जॉर्ब कर सकता है। आसान शब्दों में यह एयर कंडीशनर्स की गर्मी हटाने की कैपेबिलिटी को रिप्रेजेंट करता है। इस तरह हमने एक एयर कंडीशनर के फंडामेंटल रूल को प्राप्त किया है। टेम्परेचर कमरे के अंदर की कॉइल्स में रूम टेम्परेचर से कम है और कमरे के बाहर कॉइल्स में टेम्परेचर एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर से ज्यादा है। एक वास्तविक एयर कंडीशनर में कंप्रेसर कंडेंसर के पास फिट होता है और एक्सपेंशन वाल्व इवेपोरेटर के पास फिट होता है। इस डिजाइन के साथ कुछ प्रैक्टिकल इश्यूज हैं। इवेपोरेटर कॉइल्स के पास हवा का टेम्परेचर काफी कम होगा। इससे इवेपोरेटर कॉइल्स पर वाटर कंडेंसेशन होगा। इसलिए हमें इस वाटर कंडेंसेशन को हटाने के लिए एक पाइप की जरूरत है। मॉडर्न एयर कंडीशनर्स रेसिप्रोकेटिंग टाइप के बजाय स्क्रोल कंप्रेशर्स का इस्तेमाल करते हैं। आप इस एनिमेशन से देख सकते हैं कि कंप्रेशन प्रोसेस कैसे होती है। वो साइलेंट होती है और उनके पास अच्छा स्पीड कंट्रोल होता है। क्या आप जानते हैं कि आपका एयर कंडीशनर
लोड होने के बावजूद स्टेडी रूम के टेम्परेचर को कैसे मेंटेन रखता है। मॉडर्न एयर कंडीशनर्स बेहतर टेम्परेचर कंट्रोल के लिए एक वेरिएबल स्पीड मोटर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं, जिसे इन्वर्टर टेक्नोलॉजी कहा जाता है। बस मोटर स्पीड, कंप्रेशर स्पीड, रेफ्रिजरेंट फ्लो रेट को एडजस्ट करके और कूलिंग कैपेसिटी को एक्यूरेटली कंट्रोल किया जा सकता है। यहां एयर कंडीशनर के लिए एक दिलचस्प डिजाइन चैलेंज है। एक एयर कंडीशनर का कंप्रेसर सिर्फ वेपर को संभालने के लिए डिजाइन किया गया है और लिक्विड कंटेंट का एक स्मॉल फ्रैक्शन इसकी परफॉर्मेंस को अफेक्ट कर सकता है और कंप्रेसर को नुकसान पहुंचा सकता है। इन कारणों से यह डिजायर्ड है कि इवेपोरेटर सभी लिक्विड को वेपर में कन्वर्ट करे और यहां तक कि कन्वर्जन के बाद वेपर का टेम्परेचर 5 से 8 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ाए। ये कैसे सुनिश्चित करता है कि फ्लूइड जो कंप्रेसर में एंटर करता है वो प्योरली वेपर है। इस कंडीशन को एक विशेष प्रकार के एक्सपेंशन वाल्व द्वारा बनाए रखा जाता है, जिसे थर्मोस्टैटिक एक्सपेंशन वाल्व कहा जाता है। इसका एब्रिविएशन TXV है। TXV पहले देखे गए एक्सपेंशन वाल्व के सिमिलर है, लेकिन यहां एक बल्ब का टेम्परेचर नीडल को कंट्रोल करता है। बल्ब इवेपोरेटर एग्जिट से जुड़ा हुआ है। बल्ब के अंदर के रेफ्रिजरेंट को मेन रेफ्रिजरेशन साइकिल से एक डायफ्राम द्वारा अलग किया जाता है। जब बल्ब गर्म होता है तो उसके अंदर का रेफ्रिजरेंट इवेपोरेट हो जाएगा और नीडल नीचे आ जाएगी। हम जानते हैं कि रेफ्रिजरेंट की सडन कूलिंग को रेस्ट्रिक्शन की मदद से एक्सपेंशन वाल्व में हासिल किया जाता है। रेस्ट्रिक्शन जितना नैरो होगा, आउटलेट रेफ्रिजरेंट उतना ही ठंडा होगा। चलिए कंप्रेसर के लिए एक खराब कंडीशन पर विचार करें। मान लें कि इवेपोरेटर टेम्परेचर इतना कम नहीं है, इसलिए इवेपोरेटर बहुत कम गर्मी एब्जॉर्ब करता है और इसमें सभी लिक्विड वेपर में कन्वर्ट नहीं होंगे। इस प्रकार रेफ्रिजरेंट जो कंप्रेसर के लिए निकल जाता है सुपर हीटेड नहीं होगा। इवेपोरेटर एग्जिट पर यह कम टेम्परेचर तुरंत बल्ब द्वारा महसूस किया जाएगा और नीडल को ऊपर की ओर ले जाने और रिस्ट्रिक्शन को नैरोवर बनाने का कारण होगा। नैरो रिस्ट्रिक्शन एक अच्छे टेम्परेचर ड्रॉप का कारण बनता है। इस प्रकार इवेपोरेटर को बहुत ज्यादा ठंडा फ्लूइड प्राप्त होगा और यह बड़ी मात्रा में हीट को एब्जॉर्ब कर सकता है। ये सुनिश्चित करेगा कि सभी लिक्विड वेपर में कन्वर्ट हो जाएं। इस प्रकार कंप्रेसर इनलेट में वेपर की केवल स्थिति होने का कॉम्प्लेक्स टास्क ऑटोमेटिकली TXV के थ्रू मेंटेन किया जाता है। आइए हम इस स्टेज पर एक आम गलतफहमी को दूर करें। TXVs रूम टेम्परेचर को कंट्रोल नहीं करते हैं, वे बस ये सुनिश्चित करते हैं कि कंप्रेसर प्योर वेपर फॉर्म में रेफ्रिजरेंट को प्राप्त करे। रेफ्रिजरेंट फ्लो रेट और रूम टेम्परेचर को कंप्रेसर की स्पीड द्वारा कंट्रोल किया जाता है। उनकी सिंप्लिसिटी और एफिशिएंसी की वजह से TXV का व्यापक रूप से इंडस्ट्रियल और डोमेस्टिक एप्लीकेशंस में इस्तेमाल किया जाता है। TXV और अन्य सैकड़ों कूलिंग टॉपिक्स के बारे में अधिक जानने के लिए कृपया डैनफॉस लर्निंग चेकआउट करें। एक मुफ्त ट्रेनिंग और सर्टिफिकेशन हब डैनफॉस द्वारा आपके लिए लाया गया है। learning.danfoss.com पर जाएं या वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक पर क्लिक करें। धन्यवाद।